हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे और हम भी अच्छे हैं। तो आज हम बात करने जा रहे हैं जेडेक्स कफ सिरप के बारे में। जी हाँ दोस्तों। तो दोस्तों, ये जो स्क्रीन पर देख रहे हैं जेडेक्स देख रहे हैं, ये जेडेक्स जेडेक्स सिरप है। तो इसकी यूज डोज और साइड इफ़ेक्ट की फुल कवर करने जा रहा हूँ। तो वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, ये है जेडेक्स कप सिरप और ये जो है प्लास्टिक की बोतल में आते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये जो है ये जो है ये जो है इसका जो कंपोजिशन है दोस्तों, डेक्स्ट्रोमेंथ्रोफेन, हाइड्रोक्लोरोमाइड एंड क्लोरोफिनारमेट मेलेट सिरप है जो दोस्तों। ये जो है दोस्तों 100 ml की पैक में आते हैं। जी हाँ दोस्तों, और इसकी जो MRP है दोस्तों 144 रुपीज़ है। जी हाँ दोस्तों, और इसकी जो यूज है दोस्तों, जेडेक्स कफ सिरप की यूज है दोस्तों। तो जेडेक्स सिरप खांसी का एक कॉम्बिनेशन दवा है। जी हाँ दोस्तों, इसका इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है दोस्तों। यह एक मस्तिष्क में खांसी के केंद्र की गतिविधियों को कम करके काम करता है दोस्तों। तो दोस्तों, यह एक एलर्जी के लक्षणों जैसे नाक बहती हैं, आँखें से पानी आते हैं, छींक और गले में इरिटेशन होता है। जी हाँ दोस्तों, तो जेडेक्स सिरप का इस्तेमाल करिए। जी हाँ दोस्तों, और इसकी जो जेडेक्स कफ सिरप की दोस्तों साइड इफ़ेक्ट हैं दोस्तों। तो जेडेक्स कफ सिरप की साइड इफ़ेक्ट हैं जी हाँ जी। साइड इफ़ेक्ट की बात करें दोस्तों, तो मतली, पेट में गड़बड़ी, सुस्ती, सिर चकराना, सिर दर्द, नींद आना, इस तरह का साइड इफ़ेक्ट जेडेक्स कफ सिरप में मिलते हैं दोस्तों। और इसकी यूज की बात करें दोस्तों, तो 12 साल से ऊपर के बच्चे ले सकते हैं, इससे नीचे की बच्चे नहीं ले सकते हैं दोस्तों। तो 12 साल के बच्चे एक चम्मच दिन में 3 बार ले सकते हैं दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, और यदि जेडेक्स कफ सिरप यूज करते हैं दोस्तों, यदि इस तरह का साइड इफ़ेक्ट यदि आपको देखने को मिलता है दोस्तों, तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से परामर्श ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, और वीडियो तो चलिए दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो लेकर के।